और नो, ये टांगा यहाँ पर कैसे फंस गया? चलो इसे निकाले। चलो। वाह, ये तो निकल गया। वाह। चलो घोड़ा, इसे ले जाओ। वाह, ये देखो। अरे नहीं, यहाँ पर तो जेसीबी फंसा हुआ है। चलो जेसीबी को निकालें। वाह, ये देखो निकल गया। देखो ये काम करता है या नहीं करता, देखो। वाह, ये देखो, ये तो काम करता है। वाह। अरे वो देखो, यहाँ पर तो एक रैबिट है। वाह नाइस, ये तो छोटा सा बच्चा मुझे लग रहा है। ये देखो। वाह। अरे यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक बतख है। वाह, ये देखो, ये तो चलती भी है। वाह। ये देखो एक मॉन्स्टर ट्रक। वाह, चलो इसको देखते हैं ये क्या काम का लगता है। वाह, यहाँ पर हम इस जेसीबी को यहाँ पर लोड करते हैं। वाह, ये देखो। वाह, ये तो यहाँ पर लोड हो गया। चलो चले। वाह। अरे खरगोश के बच्चे, तुम यहाँ पर बैठो। नाइस, ठीक है। आगे देखें। वाह, मिनी ट्रेन, चलो। पापा पापा। चलो। अरे नहीं, यहाँ पर तो गाय को शेर मार रहा है। चलो गाय, तुम यहाँ पर रहो। और शेर, तुम यहाँ पर रहो। वाह, ये देखो। अरे ये देखो। ओ नो, यहाँ पर तो हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया है। चलो देखें ये सही है या खराब हो गया। वाह, ये तो चलता है। वाह, चलो चक्कर लगाएं। ओ नो, ये देखो यहाँ पर बंदूक पड़ी हुई है। और ये देखो डोरेमोन बैठा हुआ है। चलो इस बंदूक को चला के देखें। डिशुम डिशुम। वाह, ये देखो डोरेमोन। वाह, ये देखो छोटी सी मछली। ओ, ये देखो यहाँ पर तो एक ट्रक फंसा हुआ है जिसमें एक कैमल है। ऊंट। वाह, चलो इसको जाने दो। वाह।